हाय फ्रेंड्स। तो इसमें मित्सुबिशी का 11 टीआर का डक टेबल है। इसमें दिक्कत ये था कि आवाज़ ब्लोअर बहुत कर रहा था, कड़कड़ा रहा था पूरा। तो उसके बाद इसको हम लोगों ने खोला तो देखिए इसके अंदर क्या है। निकालो जी, ये देख लीजिए। सुसाइड अटेंड कर लिया ये जब फेंक चूहा। के एकदम। ये चूहा ब्लोअर में फंसा था, इसके कारण बहुत आवाज़ कर रहा था। जाओ इसको बाहर फेंक दो।